RTR 160 BS6 मॉडल। और इसमें देखिए कितना गंदा आवाज़ आ रहा है हेड के ऊपर से। और ये आवाज़ अचानक आना शुरू हो गया 3-4 दिन पहले से, और अभी भी आ ही रहा है, जबकि इसमें मोबिल भी पूरा बराबर है और ज़्यादा चला भी नहीं है। कितना चला है गाड़ी? मात्र 7,719 किलोमीटर मात्र चला है ये बाइक, और इतना गंदा इसमें से आवाज़ आ रहा है। तो क्या चीज़ का प्रॉब्लम है ज़रूर कमेंट करें। ये देखिए पूरा नया बाइक है।